नमस्कार, जय श्री राम। मेरा इंडस्ट्री चैनल में आरोग्य सेवा में मैं प्रियंका आपका स्वागत करती हूँ। मित्रों, आज हम बात करेंगे आदिति मुद्रा के बारे में। तो चलिए देखते हैं आदिति मुद्रा। अंगूठे के आगे के भाग को अनामिका उंगली की जड़ को टेढ़ा लगाने से आदिति मुद्रा बनती है। तो ये हो गई हमारी आदिति मुद्रा। तो चलिए देखते हैं आदिति मुद्रा के क्या लाभ है। जिन लोगों का वजन कम है या जिन लोगों को अपना वजन बढ़ाना है, वो लोग इस मुद्रा को हर रोज 50 मिनट तक करें और उसके बाद प्राण मुद्रा अगर आप करें तो यह मुद्रा उनका वजन बढ़ाने में बहुत मदद करती है। इस मुद्रा को करने से हर समय उबासी आना, ज़्यादा छींक आना जैसे रोगों को पूरी तरह से दूर किया जा सकता है। और इस मुद्रा को करने से शरीर में जो विषारी तत्व है वो पूरी तरह से नाश किए जाते हैं। हाँ, मगर एक खास बात कि जिन लोगों को अपना वजन बढ़ाना है वो ही सिर्फ इस मुद्रा को 50 मिनट तक करें। बाकी लोग सिर्फ 15 मिनट तक दिन में एक बार इस मुद्रा को करें। तो वीडियो के अंत में मैंने इस मुद्रा का क्लोजअप दिखाया है, वो ज़रूर देखिए। आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल बटन दबाइए। जल्दी ही मिलते हैं एक नई मुद्रा के साथ। जय हिंद, जय श्री राम।